मिनी बस रेस्टोरेशन। पेराजू नाम का बूढ़ा ड्राइवर अपने पुराने वाहन में बस ड्राइव करते हुए मेहनत कर कर आए हुए पैसों से अपने बेटे को शिक्षण देता। एक बार बेटा प्रदीप आकर, डैडी मुझे नौकरी मिली है, महीने के 50,000 सैलरी है। बहुत अच्छी खबर सुनाई है बेटा। वैसे कौन से शहर में आया है? मुंबई में मिला है डैडी। आप भी कपड़े पैक कर लीजिए, अब से आप भी मेरे साथ ही रहना। मैं मुंबई आकर वहाँ मैं क्या कर सकता हूँ बताओ? डैडी कितनी साल आप वो खराब बस चलाते रहोगे? उस बस को शेड में डालकर तुम मेरे साथ आ जाओ। इतने साल आपने मुझे अच्छे से पढ़ाया है, अब से आप अभी भी काम करोगे तो लोग मुझे डांटेंगे पहले। ठीक है। अपने बेटे के साथ मुंबई जाता है। वहाँ घर देखकर, घर बहुत सुंदर है रे, कितना किराया है? किराया नहीं डैडी, इस मकान को मैंने लोन लेकर खरीदा है। जाने दो, चलो अब तुम्हारा बस शादी करना ही बच गया है। आपको वो सब करने की जरूरत नहीं है डैडी। देवकी नाम की लड़की से प्यार करता हूँ और उस लड़की से ही शादी करूँगा। ऐसे वह पेराजू प्रदीप और देवकी का शादी कराता है। एक बार पेराजू का तबीयत खराब होने पर बेड पर सोया होता है। बेटा मेरी हालत ठीक नहीं है, थोड़ा डॉक्टर के पास जाना है, 1,000 रुपए दे दो। डैडी मैंने पैसे देवकी को दिए हैं, मुझे अर्जेंट काम है, मैं जाके आता हूँ। ऐसे बोलकर चले जाता है। पेराजू तब देवकी के पास जाकर, बेटी हॉस्पिटल के लिए बेटे ने कुछ पैसे दिए क्या? नहीं तो मुझे कुछ नहीं दिया, पर किसका हॉस्पिटल जाना है? मेरी ही तबीयत खराब है बेटी। तो आपके पास पैसे नहीं है? वही बेटी, बेटे ने कहा कि वो तुम्हें पैसे देगा, तुम्हारे पास से लेने कहा। ससुर जी पैसे नहीं है तो मेरे पास पैसे नहीं है ऐसे बोल दो, मुझे 1,000 रुपए देने में कोई तकलीफ नहीं है, ऐसे घुमा फिरा के क्यों पूछना? ऐसे बोलकर 1,000 रुपए बाजू रखकर, ये लीजिए यहाँ रख रही हूँ, ऐसे बोलकर चले जाती है। उस शाम प्रदीप घर आते ही, क्या डैडी अब हॉस्पिटल जाकर आए क्या? नहीं रे, तुम्हारा दिन कैसा था आज का? वो सब ठीक है, पर आप हॉस्पिटल क्यों नहीं गए? देवकी ने पैसे नहीं दिए क्या? अरे तुम मेरे बेटे हो इसलिए मैं पूछ सकता हूँ, पर मैं मेरी बहू से कैसे पूछूं? ठीक है डैडी, ऐसे सोचते बैठे तो कैसे चलेगा? पैसे किसी को भी पूछो तो क्या हुआ? ये लीजिए 1,000 रुपए। ऐसे बोलकर दे देता है। नहीं रे, अभी मैं ठीक ही हूँ। ऐसे पेराजू को जब भी बाहर जाना हो या मेडिसिन खरीदना हो, पैसे बेटे से पूछना पड़ता। अब सहन न कर पाने वाला पेराजू प्रदीप से, बेटा मुझे अर्जेंट गांव जाना है, 100 रुपए दोगे तो मैं गांव जाकर फिर से वापस आऊंगा। पेराजू अपने खुद के गांव में लौटकर उस पुराने वाहन को मिनी बस में रिस्टोर करता है। फिर से बस चलाना शुरू करता है। कुछ महीने बाद पेराजू घर न लौटने पर प्रदीप उस गांव में आकर पिताजी से मिलता है। क्या हुआ डैडी, आप इतने दिन से यही रह रहे हो? मुंबई से आकर मैंने एक चीज जान ली है बेटा, चाहे कितना भी उम्र हो जाए या हम कितने भी बूढ़े हो जाए, किसी के ऊपर भी निर्भर नहीं होना चाहिए। उन बातों को सुनकर प्रदीप सोचता है और उसकी गलती को समझ लेता है और माफी मांगता है। सब सही के लिए ही होता है बेटा, अब से मैं यही रहूंगा और जब तक यहाँ रहूंगा बस चलाते हुए अपना जीवन गुजारूंगा। ठीक है पिताजी। ऐसा बोलता है और अपने घर लौटता है।